आज हम आपको काली खांसी, सूखी खांसी की एक होम्योपैथिक दवाई बताते हैं। इस दवाई का कोई नुकसान नहीं होता है। बच्चे, बड़े, बूढ़े, जवान सभी को दी जा सकती है। हम आपको बताते हैं। सबसे पहले आपको लेनी है बेलाडोना 30 पावर की दवाई। SBL कंपनी की लेनी है। इसका तरीका है लेने का, 1 चम्मच पानी लो, उसमें 2 बूंद दवाई डालो और पी जाओ। इसको सुबह लेना है, दोपहर लेना है, शाम को लेना है। दूसरी दवाई है डोसेरा 30। इसका तरीका है 1 चम्मच पानी लें, उसमें 2 बूंद दवाई डालें, पी जाएं। सुबह, दोपहर, शाम लेना है। इन दोनों दवाइयों में 15 मिनट का अंतर रखना है। बच्चों को अगर देना है, 1 साल के बच्चे हैं, 2 साल के बच्चे हैं, 3 साल के बच्चे हैं, उनको है 1 चम्मच पानी लें, उसमें 1 बूंद दवाई डाल दें और बच्चों को पिला दें। यह बच्चों को भी सुबह शाम देनी है। सूखी खांसी के पहचान क्या है, लक्षण क्या है? सूखी खांसी का सबसे पहला लक्षण है, एक तो वो बहुत ज़्यादा उठती है, खांसते खांसते उल्टी हो जाती है, बच्चा आराम से सो नहीं पाता है, दिन भर खांसता रहता है। तो यह होम्योपैथिक दवाई जो है, इससे 100% काली खांसी ठीक हो जाती है। यह दवाई बहुत अच्छी है, बहुत सस्ती है, आसानी से मिल जाएगी। सभी लोग से मेरी गुजारिश है कि अपने घर में सभी लोग इस दवाई को खरीद लाएं और फर्स्ट एड बॉक्स में रखें, ताकि इस दवाई का यूज़ हो सके। यह बहुत फ़ायदेमंद है। जय हिंद, जय भारत।